देखिए दोस्तों, जब कोई नया घर बनाया जाता है तो उसका वायरिंग किस तरह होता है छत में। यहाँ पर छत के अंदर का वायरिंग है कुछ इस तरह से और बगल में भी एक घर बन रहा है जो कि बहुत ही बड़ा है। देख सकते हैं यहाँ पे और बहुत ही अभी मेरा चौथा फ्लोर का हो रहा वायरिंग। देखने में काफी डरावना सीन है क्योंकि अभी हम बहुत ही हाइट पे है और यहाँ पे मेरा वायरिंग कंप्लीट ही अब होने ही वाला है। वायरिंग करने के बाद यहाँ पे नीचे छड़ दे दिया गया है जिसे छत की मजबूती है और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का बगल का नजारा है और सामने की तरफ में कुछ इस तरह का मेरा शहर है छोटा सा। तो यहाँ पे भी मेरा वायरिंग कंप्लीट होने ही वाला है बहुत ही जल्द। तो यहाँ पे मिस्त्री जी भी काम करने में बहुत ही एक्सपर्ट है और बहुत ही हालिया लिखकर है और ये इधर मेरा छत कुछ इस तरह का। आप लोग बोलिएगा तो मैं इस घर का पूरा फिनिशिंग रूम का लेके आऊंगा वीडियो स्पेशल। तो आप लोग बताइए कमेंट करके। वीडियो पसंद आया तो चैनल सब्सक्राइब वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।